तो कैसे हैं आप लोग। वेलकम बैक टू माय पेंसिल स्केच ट्यूटोरियल। तो आज मैं बहुत ही सुंदर प्रकृति का तस्वीर बनाऊंगा। पहाड़ी और घर का स्केच देखो हो गया। दो पहाड़ी का बीचों बीच एक नारियल का पेड़ होगा और घर के बगल में छोटी छोटी जंगल होगी। अब मैं नाव का चित्र बनाऊंगा जिसमें एक व्यक्ति बैठा हुआ है। अब आसमान को पहले पीले रंग दूंगा, देखो हो गया। उसके बाद अब मैं नारंगी रंग दूंगा, फिर मैं लाल रंग दूंगा। आकाश को देखो रंग हो गया। अब मैं पहाड़ को रंग दूंगा, पर्वत पर गेरुआ रंग दूंगा। देखो दो पहाड़ रंगीन हो गई है। अब मैं घर को रंग दूंगा। अब मैं छोटे छोटे जंगलों में रंग करूंगा। देखो जंगल का रंग हो गया। अब नारियल पेड़ का पत्ता बनाऊंगा। देखो नारियल पेड़ कंप्लीट हो गया। अब मैं पानी का रंग दूंगा। देखो पेंटिंग कंप्लीट होने ही वाला है। तो गाइज आप सबको ये पेंटिंग कैसा लगा वो सब कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और जो लोग इस चैनल पे नए हैं वो कृपया करके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी बजाइए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।